नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे नए चैनल पे। तो गाइज़ आपका एक बार फिर से करता हूँ नई अनबॉक्सिंग में आपका स्वागत। तो गाइज़ ये हम कर रहे हैं आज ओप्पो A3X 5G मोबाइल का जो है अनबॉक्सिंग, जो कि गाइज़ इसकी अनबॉक्सिंग पहले कर लिए मैंने, बट अभी जो है इसमें घर में आकर के जो है वीडियो बना रहा हूँ आपके सामने। सो गाइज़ आप इसकी स्पेक्स वगैरह देख सकते हैं। अंडर हमें जो है पड़ा है 13,000 के अंडर। तो दोस्तों रेट जो है इसका गाइज 16,000 है, लेकिन अब आपको इसके स्पेक्स के बारे में बताता हूँ थोड़ा सा। इसमें दोस्तों हमें ग्रे रेजिडेंस मतलब टूटने से जो हमें बचाता है फ़ोन, और नंबर सेकंड पे है इसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है हमें इसको देखने को, और 1000 निट्स की जो है इसमें ब्राइटनेस पीक होती है, जो हमारी आंखों के लिए जो है बहुत ज़्यादा तेज रोशनी देती है और हमें फ़ोन को चलाने के लिए आनंद मिलता है। और दोस्तों इसमें हमें 45 वॉट का चार्जर देखने को मिलता है, जो कि गाइस एक बहुत ही अच्छी बात है, जो कि गाइस एक 5G मोबाइल है अंडर 13,000 के अंडर, और 128 GB रैम है इसकी। और कैमरा के बारे में बता दूं, कैमरा गाइस जितना खास नहीं है इसमें। इसमें गाइस 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, जो कि एक नॉर्मल सी अच्छी फ़ोटो वगैरह खींच सकता है, और आगे बहुत कुछ कर सकता है। इसके अब इसके ओपन करते हैं बॉक्स, और इसमें हमें मिलता है फ़ोन और केस और डॉक्यूमेंटेशन, और गाइस इसमें हमें मिलता है 45 वॉट का फास्ट सुपर फास्ट चार्जर, जो कि गाइस एक बहुत ही अच्छी बात है। ओप्पो की तरफ से गाइस आने वाला सबसे बेस्ट वाला फ़ोन है, और इसमें हमें जो है USB टू टाइप सी डाटा केबल देखने को मिलती है, जो कि एक बहुत अच्छी बात बनती है हमारे वीवो की तरफ से, जो कि नहीं ओप्पो की तरफ से। गाइस आपको पता है ओप्पो वैसे भी कैमरा के लिए जाना जाता है। इसमें 13 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जिससे कि आप फोटो भी खींचोगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें आप गाइस इसमें आपको दिखाता हूँ गाइस। इसमें हमें एक स्पीकर ग्रिल देखने को मिलती है, टाइप सी पोर्ट, माइक और हेडफोन जैक, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसमें गाइस हमें इस साइड में हमें एक सिम ट्रे देखने को मिलती है, और इसमें हमें पावर ऑन बटन दिखाई को मिलता है। इसमें आपको गाइस फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। और सेकंड गाइस इसमें बात करते हैं गाइस, अब इसमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हो। वैसे तो गाइस आप मल्टीटास्किंग के लिए जो है बहुत ही अच्छा है, देख सकते हो भाई। अब दिखाता हूँ आपको किस तरीके से फ़ोन मूव करता है अच्छे तरीके से। 120 हर्ट्ज पर है, सेटिंग में दिखाता हूँ आपको। एक है देखिए गाइस, इसमें हमें दिया गया है रिफ्रेश रेट, हाई रिफ्रेश रेट हो गया हमारा 120 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज, और इसमें जो है हमारा ऑटो भी होता है, जो कि एक अच्छी बात है दोस्तों। इसमें आपको गाइस पंच होल देखने को मिलती है डिस्प्ले, जो कि गाइस बहुत ही अच्छी है भाई। नमस्कार, आपको ये वीडियो जो है अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करके जाना। ये गाइस हमारा नया फ़ोन